Good morning, everybody. Today we will learn our general awareness topic birds. आज हम किसके बारे में बात करने वाले हैं? बर्ड्स. बर्ड्स यानी पंछी. बर्ड्स यानी पंछी. जो पंछी होते छोटे से लेके बड़े तक, तो उसको हम बोलेंगे बर्ड्स. जिसके विंग्स होते हैं, जिसकी बिक होती है, बिक मतलब चोंच, बिक होती है, विंग्स होते, इसको हम बोलेंगे बर्ड्स. जैसे मैम आपको जादू दिखाया आज, मैजिक. देखो मैम है ना, मैजिक करके विंग्स लाने वाला. रेडी? 1 2 3. सी मैम के पीछे क्या है? विंग्स. विंग्स यानी पंख. जो बर्ड्स के पंख होते ऐसे, राइट? सबके अलग अलग कलर वाइज, उसकी साइज वाइज अलग अलग पंख होते. इसको बोलेंगे विंग्स. विंग्स यानी पंख. तो ये जो बर्ड की पंख होती है उसको हम बोलेंगे बर्ड. ओके, तो हमारा स्टार्ट करते हैं. फर्स्ट हम बर्ड के बारे में सीखेंगे, वो है हमारा क्रो. क्रो यानी कौवा. आपने वो थर्स्टी क्रो वाली स्टोरी सुनी है ना? ये थर्स्टी क्रो वाला क्रो है, वो यही है. सी, क्रो इन विच कलर? ब्लैक कलर. राइट, क्रो इन ब्लैक कलर. और वो क्या करता रहता है? करता रहता है. इसको ना कीड़े और मांस ये सब इसको बहुत अच्छे लगते हैं. तो ये जो है वो कौन सा बर्ड है? क्रो. विच बर्ड इज दिस? क्रो. कलर कैसा? ब्लैक. और आपको एक बात और पता है इसके बारे में? सब लोग ऐसा बोलते हैं कि अगर वो आपके घर के आसपास कहीं का कर रहा है ना, तो आपके घर में गेस्ट आने वाले. हाँ, ऐसा बोलते हैं सब लोग. तो दिस इज अवर क्रो. विच बर्ड इज दिस? क्रो. क्रो यानी कौवा. हिंदी में इसको क्या बोलेंगे? कौवा. हिंदी में क्या बोलेंगे इसको? कौवा. और इंग्लिश में इसको क्या बोलेंगे? क्रो. राइट. अभी नेक्स्ट आ रहा है, वो हमारा बर्ड है हैन. विच बर्ड इज दिस? हैन. हैन यानी मुर्गी. हैन यानी मुर्गी. तो ये जो हमारी बाजू में, मैम की बाजू में दिख रहे, दिस इज अवर हैन. हैन यानी मुर्गी. उसको दाने अच्छे लगते. वो क्या खाती है? दाने खाती है. उसके सर पे देखो ऐसे कलगी भी है. तो दिस इज अवर हैन. उसके जो अंडे होते, एग्स, वो भी हमारा बहुत काम आते, यूजफुल होते. कहीं उसमें दवाई में, खाने में, कई जगह इसका यूज होता है. और इसके छोटे छोटे जो किड्स होते हैं ना, बच्चे, वो बहुत प्यारे होते हैं. सो दिस इज अवर हैन. हैन यानी मुर्गी. अभी नेक्स्ट आ रही है, वो है हमारा पिकॉक. नेक्स्ट बर्ड कौन सा है? हमारा पिकॉक. पिकॉक इज मोस्ट ब्यूटीफुल बर्ड इन वर्ल्ड. मतलब वो वर्ल्ड का सबसे सुंदर बर्ड है. हाँ, आपको नहीं पता था? यस, इट्स वेरी ट्रू. ये सच है. ये हमारा जो पिकॉक है ना, वो वर्ल्ड का सबसे ब्यूटीफुल बर्ड है. और आपको एक बात और पता है? दिस इज अवर नेशनल बर्ड. यस, दिस इज इंडियाज नेशनल बर्ड. ये हमारा भारत है, उसका राष्ट्रीय पक्षी है. तो ये हमारा बर्ड है, वो है पिकॉक. वो बहुत कलरफुल बर्ड है. देखो उसकी नेक ब्लू कलर की है. उसके सर पे देखो कलगी है, कितनी मस्त दिख रही है ना. और एक और बात आपको इसके बारे में पता है? उसको रेन बहुत अच्छा लगता है. इट्स लाइक रेन, so
पीता है ऐसे टैहो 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 बोल के ऐसे नाचने लगता है। इसको बहुत ऐसे पैर थरथराने लगते हैं और नाचने लगता है। यू लाइक रेन? हाँ, आपको रेन अच्छा लगता है? इसको तो बहुत अच्छा लगता है। जैसे ही मॉनसून सीजन आए ना, उसकी आवाज आपको सुनाई देगी। अगर आप कहीं आसपास बड़ा सा ट्री है और आप ऐसी जगह पे रहते हो जहाँ पे बहुत सारे ट्री है, तो वो आपको मिलेगा। उसकी आवाज कभी कभी आपको सुनाई भी देगी, क्योंकि वो कभी कभी ट्री में आता है, उसको ट्री भी अच्छा लगता है। ठीक है, तो दिस इज अवर बर्ड पीकॉक। पीकॉक यानी मोर। क्या बोलोगे आपको? मोर। उसको क्या बोलोगे? मोर। दिस इज अवर पीकॉक। पीकॉक मतलब मोर। नेक्स्ट आ रहा है, वो है आउल। देखना है, वो अभी दिन है, मतलब वो नहीं दिखेगा, लेकिन अगर आपको देखना है तो मैम आपके लिए मैजिक करके आउल को बुला के देते हैं। राइट, आप देख लेना, फिर हम उसको जाने देंगे। राइट, सो 1 2 3 सी, दिस इज आवर बर्ड आउल। क्या बोलेंगे उसको? आउल। उसको भुअर या चितरी भी बोल सकते हो। ये जो हमारा आउल है, हाँ, वो रात को दिखाई देता है। कब दिखाई देता है? रात को, क्योंकि उसको भी रात को ही दिखता है, दिन को कुछ नहीं दिखता है, इसलिए वो रात को ही निकलता है। पूरा दिन ऐसे सोया रहता है और रात को जाग जाता है। अगर उसको खाना पीना हो ना, तो वो भी रात को ही करता है, उसको रात में सब दिखता है। अगर हम अंधेरे में निकले तो कहीं गिर जाएंगे, पड़ जाएंगे और कहीं टकरा जाएंगे। लेकिन इसको तो नाइट में दिखता है, वो नाइट विजन उसका बहुत अच्छा होता है, रात में बहुत अच्छे से वो देख सकता है। सो इट इज आउल। कौन सा बर्ड है? आउल। राइट, अभी दिन है ना, तो वो सो रहा है। देखो, अभी जाग गया है, देख रहा है कि मैम मुझे कहाँ लेके आ गए दिन में। तो अभी इसको बाय बाय बोल देते हैं। ओके, बाय बाय। तो दिस इज अवर आउल। अभी नेक्स्ट आएगा, वो है हमारी स्पैरो। क्या है? स्पैरो। दिस इज अवर स्पैरो। वो स्मॉल बर्ड होता है, सबसे स्मॉल बर्ड कौन सा है? स्पैरो। आपने कभी देखा होगा आपके घर पे या फिर घर के आसपास ची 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 करती रहती छोटी सी ना, हाँ, चिड़िया। इसको क्या बोलोगे? चिड़िया। छोटी सी चिड़िया होती है। वो तो आपको पता है बहुत सारे कलर में भी आती है, कोई ब्लैक, कोई मल्टी कलर की भी आती है, और मोस्ट ऑफ जो स्पैरो होती है वो होती है ग्रे कलर की या ब्राउन कलर की। तो दिस इज अवर स्पैरो। इसकी बीक देखो छोटी सी, उसके विंग्स छोटे से, वो स्मॉल बर्ड है। कैसा? स्मॉल बर्ड। उसको दाने बहुत अच्छे लगते हैं, वो दाने कभी कभी डालोगे ना तो आएगी आपके घर पे भी। सो दिस इज अवर बर्ड स्पैरो। अभी नेक्स्ट आ रहा है, वो है पैरट। क्या है? पैरट। पैरट मतलब तोता। गुजराती में क्या बोलते हो? पोपट, और हिंदी में तोता, इंग्लिश में पैरट। सी, दिस इज अवर पैरट। इसकी बीक देखो, बीक मतलब चोंच, हाँ, चोंच, जिससे वो खाना खाता है। वो कौन से रंग की है? यस, दिस इज रेड इन कलर। विच कलर? रेड इन कलर। उसके लेग देखोगे तो वो भी कौन से कलर का है? रेड कलर का। और पूरा वो कौन से कलर का है? ग्रीन इन कलर। पैरट इन ग्रीन कलर, लाइट ग्रीन कलर का होता है, देखो। और आपको एक बात और पता है, अगर आप उसको घर में लाओगे, पिंजरे में पालोगे उसको, तो वो है ना आपकी नकल करना स्टार्ट कर देगा। यस, उसको सीताराम, जय श्री कृष्ण, जो भी आप बुलवाना चाहे वो सब बोलता है। और आप ये जो मिट्टू मियाँ है, उसको तो आपका नाम भी फिर याद रह जाएगा।
यस, इसकी बहुत अच्छे से याददाश्त होती है। वो कुछ भी आप बोलोगे ना वो पूरा रिपीट करता रहता है, इसलिए तो उसको तोताराम बोलते हैं। हाँ, दिस इज अवर पैरट। पैरट यानी तोता। भी नेक्स्ट बर्ड आ रहा है, वो है हमारा क्रेन। क्रेन मतलब सारस। सारस जो होता है मतलब क्रेन जो होता है, उसकी अगर आप पैर देखोगे, लेग, उसकी लेंथ देखो, लंबाई देखो कितनी हाइट, इसकी जो लेग की हाइट होती है, लंबाई, वो देखो कितने लंबे लंबे पैर है उसके। और उसकी जो बीक होती है मतलब चोंच, वो भी देखो कितनी लंबी है। वो उसकी बीक का क्या यूज करता है पता है आपको? जब वो पानी में से खड़े खड़े अगर कहीं उसको फिश दिख गई या फिर कोई ऐसा एक्वाटिक एनिमल या फिर कुछ दिख गया इंसेक्ट, वैसे ऐसे करके उसको पकड़ लेगा और खा जाएगा। दिस इज आवर क्रैन। क्रैन मतलब सारस। इसको बहुत अच्छा लगता है पानी में ऐसे खड़े खड़े शिकार करता है। तो दिस इज आवर क्रैन। अभी नेक्स्ट हमारा आ रहा है, वो है हमारा पिजन। पिजन मतलब डव। डव क्या बोलोगे? डव। डव या फिर पिजन बोलोगे उसको, यानी कबूतर। क्या बोलोगे? कबूतर। उसको बोलोगे पिजन या फिर डव। डव मतलब कबूतर। आपने कभी घर के आसपास देखा होगा ऐसे घू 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 करता रहता है। दिस इज अवर डव। तो ये जो हमारा डव है पिजन, वो कौन कौन से कलर का आता है पता है? कोई ग्रे कलर का होता है, कोई ब्लैक कलर का होता है, कोई व्हाइट कलर का होता है। 3 कलर्स, कोई कोई 3 कलर्स के भी होते। तो दिस इज अवर पिजन। पिजन यानी डव। आपने कभी देखा होगा कि आपके घर के विंडो के बाहर, टेरेस के ऊपर या फिर कोई ऐसी जगह है जहाँ लोग कम आते जाते हैं, तो वहां पे वो अपना नेस्ट बनाते हैं। नेस्ट यानी माला, ठीक है, उसको बोलेंगे। उसका जो नेस्ट होता है उसको हम बोलेंगे उसका घोंसला। क्या बोलेंगे? घोंसला। और गुजराती में तुम्हें माळो, हिंदी में इसको बोलते हैं घोंसला और इंग्लिश में बोलते हैं नेस्ट। क्या बोलते हैं? नेस्ट। तो ये है, उसमें नेस्ट बनाता है, उसमें उसके अंडे रखता है। दिस इज अवर पिजन। पिजन और डव, ठीक है। और आपको पता है स्पैरो होती है, वो भी छोटी छोटी, वो भी हमारे घर के कहीं कॉर्नर पे, कहीं कबर्ड के ऊपर, कहीं विंडो के वो कोई जगह खाली हो ना वहां पे ये सारी जगह पे वो अपना नेस्ट यानी घोंसला बनाती है। तो ये डव भी ऐसे ही घोंसला बनाता है। अभी नेक्स्ट आ रहा है, वो है डक। डक यानी बतख। डक यानी बतख। कौन से कलर का है? व्हाइट कलर का। राइट, डक कौन से कलर का है? व्हाइट कलर का। और ये जो डक है उसकी पिक देखो, येलो या फिर रेड, 2 कलर, ये दोनों में से एक कलर की उसकी बिक होती है। उसके विंग्स भी व्हाइट व्हाइट होते हैं। और ये उसके लेग देखो ऐसे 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 करके चलता है, इतना मस्त चलता है। और वो पानी में भी जा सकता है। पानी में वो ऐसे ऐसे तैरता रहता है। और जैसे ही कोई फिश दिखे ऐसे करके खा लेता है। दिस इज अवर डक। D for डक। डक के मतलब बतख। अभी नेक्स्ट आ रहा है, वो है स्वान। क्या बोलेंगे उसको? स्वान। स्वान जो होता है उसको बोलेंगे हंस। स्वान मतलब हंस। ये जो हमारा हंस है वो भी पानी में, और इतना व्हाइट व्हाइट बर्ड है, उसको देखते ही रहने का मन वाह ऐसे हो जाता है। जिसको देखे ना तो बहुत अच्छा लगता है। आप देखोगे तो आपको लग रहा है देखो कैसे उसकी लंबी सी ऐसी नेक है और व्हाइट व्हाइट विंग्स है।
कितना देखने में कितना ब्यूटीफुल बर्ड लग रहा है। तो दिस इज अवर स्वान। स्वान यानी हंस। हंस है वो एक जगह से दूसरी जगह दूर दूर तक उड़ कर जा सकते हैं। दिस इज अवर स्वान। स्वान यानी हंस। तो ये थे हमारे आज के सारे बर्ड्स। तो हमने को जितने बर्ड्स के बारे में सीखा, आपने देखा, उन सबके नेम याद रखने हैं, वो कैसे दिख रहे हैं वो भी याद रखने हैं। और जब भी कहीं आपके घर के आसपास वो बर्ड दिख जाए या फिर कोई आपको पूछे कि ये कौन सा बर्ड है, तो आपको याद रहना चाहिए कि मैम ने कौन सा बर्ड दिखाया था, उसका नेम क्या था, वो कैसा दिखता था, वो सब आपको याद रखना है। ओके, तो आज के लिए हमारा ये जो बर्ड का कॉन्सेप्ट था वो मैम ने आपको समझाया, लेकिन आपको भी ये सारा याद रखना है और रिकॉग्नाइज भी करना सीखना है। ओके।